हेलो मम्मीज एंड डैडीज, वेलकम बैक टू अंडर वन रूफ। आज मैं आपके साथ बात करने वाली हूँ हिकअप या हिस्की के बारे में, जो कि ज्यादातर न्यू बॉर्न बेबीज में होती है। इसके बारे में जानना बहुत ही जरूरी है क्योंकि इन माय पर्सनल एक्सपीरियंस मेरी बेटी को सेकंड डे से ही हिकअप्स आना शुरू हो गया था। आई वाज लिटिल वरीड एट दैट टाइम क्योंकि मुझे इसके बारे में इतना पता ही नहीं था। सो आई थॉट न्यू मम्मीज एंड डैडीज को इसके बारे में जानना बहुत ही जरूरी है क्योंकि जब इस चीज को वो फेस करेंगे तो उनके पास पहले से रेमेडीज होगा। तो इस वीडियो को चलिए शुरू करते हैं। पहला चीज ये है कि हिकअप्स या हिचकी हार्मलेस होती है। ये हर एज में एंड आल्सो न्यूबॉर्न बेबीज में ज्यादातर होती है और ये जब बेबी पेट में रहती है या ओम में रहती है उस टाइम में भी हिकअप्स होती है। अगर मैं मेडिकल टर्म में हिचकी क्या होती है बोलूं तो ये एक स्ट्रॉन्ग कंट्रैक्शन है आपका डायफ्राम का। डायफ्राम एक मसल होता है जो कि ऊपर नीचे होता है जब आप डीप ब्रीथ लेते हैं। तो हिचकी ज्यादातर 1 मिनट तक लास्ट करता है और कभी कभी 1 आवर तक भी लास्ट करता है। ये हिचकी और या हिकअप्स क्यों होता है बेबीज में, इसके बारे में अभी पता करते हैं। हिचकी कोई मेडिकल प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर ये न्यू बॉर्न बेबीज में होता है तो पेरेंट्स के लिए थोड़ा सा वरीड वाली चीज होती है। जब आप अपने बेबी को ओवर फीडिंग कराते हैं तब हिचकी होता है। फीडिंग के बाद तुरंत ही हिचकी आना शुरू हो जाता है। दूसरी चीज ये है कि अगर आपका बेबी फीडिंग के टाइम में ज्यादा साउंड प्रोड्यूस कर रही है या एयर स्वेलो कर रही है, अगर ऐसा कर रही है तो हिचकी फीडिंग के बाद आती है। तीसरी चीज ये है कि अगर आपका बेबीज को एलर्जी है कुछ चीज से और या मम्मीज को एलर्जी है कोई फूड से, तो अब ब्रेस्ट फीडिंग के टाइम में जब वो फीड कराती है उसके बाद बेबीज को हिकअप्स आती है। और अगर आपका बेबीज को अस्थमा है देन हिकअप्स आना पॉसिबल हो सकता है। और बहुत सारा रीजन हो सकता है हिकअप्स के लिए, जैसे कि अगर टेम्परेचर में अप एंड डाउन होता है तो आपका बेबीज को एनवायरमेंट के साथ एडजस्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, उस चीज की वजह से भी हिकअप्स आती है। सो बहुत सारा रीजन है जिसकी वजह से हिकअप्स होती है। तो पहले से जान लेना बहुत ही जरूरी होता है कि किस रीजन की वजह से आपका बेबीज को हिकअप्स हो रही है। अभी हम बात करते हैं कि बेबीज को हिचकी या हिकअप आने से कैसे रोकें। पहला चीज ये है कि आप फीडिंग टेक्निक में ध्यान रखिए। अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग करा रहे हैं या बोतल फीडिंग करा रहे हैं तो हमेशा ध्यान रखिए कि 35 टू 45 डिग्री एंगल में आपका बेबी को पकड़ के उसके बाद आप उसको फीड कराइए। उसके बाद आपको ध्यान रखना होगा कि बेबी स्लोली फीड करे, ना कि जल्दी से। फीड कराते टाइम हमेशा याद रखिए कि स्मॉल क्वांटिटीज में फीड कराए और लॉन्गर टाइम के लिए। दूसरा चीज ये है कि अगर आपका बेबी एयर स्वेलो कर रही है तो आपका जो फीडिंग टेक्निक है यहाँ पे गलत है, तो इस चीज का आप ध्यान रखिए। अगर आप बोतल फीडिंग करा रहे हैं तो आप हमेशा हाइजीन मेंटेन रखिए, अच्छे से वॉश कीजिए बोतल को एंड उसके बाद आप उसको फीड कराइए। जब भी आप आपके बेबी को फीड कराते हैं, इधर इट्स ब्रेस्ट फीडिंग और एल्स इट्स बोतल फीडिंग, बर्पिंग कराना बहुत ही जरूरी होता है। मिनी बर्पिंग सेशन ये होता है कि आप आपका बेबी को पहले फीड कराइए, उसके बाद उसको थोड़ी देर के लिए बर्पिंग कराइए एंड आफ्टर 1 और 2 मिनट फिर से उसको फीड कराइए। इससे क्या होगा कि आपका बेबी का जो डाइजेस्टिव सिस्टम यहाँ पे अच्छे से होगा एंड आल्सो उसको हिचकी आना भी बंद हो जाएगा। द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग इज बेबी को फीड के टाइम में सोने मत दीजिए। अगर आप सारे चीज को ध्यान में रखेंगे तो हिचकी आना बहुत ही कम हो जाएगा। अगर इसके बाद भी अगर आपका बेबी को हिचकी आती है तो आप शुगर सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपका बेबी सॉलिड ले रहा है और 6 मंथ्स प्लस है देन आप उसको शुगर का थोड़ा कुछ दाना उसके मुंह में रख लीजिए, उससे आपका बेबी का हिचकी आना बंद हो जाएगा। अगर आपका बेबी न्यूबॉर्न है या इन्फेंट है देन आप शुगर सिरप को पेसिफायर में डुबा के या आपकी उंगली में डुबा के उसको आपका बेबी का मुंह में रख लीजिए। दूसरी चीज ये है कि आप ग्राइप वाटर भी यूज कर सकते हैं। ग्राइप वाटर बहुत ही अच्छा होता है डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए। तो अगर आपका बेबी का हिचकी बंद नहीं हो रहा है तो आप उसको 1 स्पून ग्राइप वाटर भी पिला सकते हैं। इसके बाद आप आपके बेबी को बैक साइड मसाज भी कर सकते हैं एंड आल्सो उसको डिस्ट्रैक्ट कर सकते हैं, जैसे रेटल्स हो गया और कोई भी टॉयज लेके उसको डिस्ट्रैक्ट कर सकते हैं। सो ये सारी चीज अप्लाई करके आप बेबी का हिचकी बंद कर सकते हैं। अगर आपका बेबी का हिचकी बहुत दिन तक रहता है या मोर देन 1 आवर तक भी रहता है देन आपको डॉक्टर के साथ एक बार कंसल्ट करना पड़ेगा। और अगर आपका बेबी को रिफ्लक्स का प्रॉब्लम है, इरिटेशन होता है फीडिंग के बाद और फीडिंग के टाइम में एंड हिचकी बार बार आती है स्लीपिंग के टाइम में भी एंड फीडिंग के टाइम में भी, देन आप आपके डॉक्टर के साथ एक बार कंसल्ट जरूर कीजिए। एंड वन मोर पॉइंट कि जैसे आपका बेबी का डाइजेस्टिव सिस्टम मेच्योर होने लगेगा आपका बेबी को हिचकी आना भी कम होने लगेगा। याद रखिए बर्पिंग कराना बहुत ही जरूरी होता है। फीडिंग के बाद एंड फीडिंग के बीच में भी आप अपने बेबी को बर्पिंग जरूर कराइए।
तो ये था कुछ टिप्स, हिकअप या हिचकी कैसे रोकेंगे। अगले वीडियो में मैं फिर से कुछ पेरेंटिंग टिप्स लेके आऊंगी। तब तक आप इस वीडियो को शेयर करना ना भूलिए, इससे बहुत सारी न्यू मम्मीज को एंड आल्सो एक्सपेक्टिंग मॉम्स को बहुत ही हेल्पफुल होगा। शेयर करना ना भूलिए एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए मेरे चैनल को अंडर वन रूफ।